आज घर में हमने ऐसी चीज बनाई जिसे पीकर खांसियां तो एकदम ठीक ही हो गई, लेकिन अंत में बुरा फंस गया। आपको तो पता है खाना हमें एक टाइम और दवाइयाँ 3-3 टाइम खाना पड़ रहा है। दवा से तो बुखार ठीक हो गया, लेकिन खांसियां तो ऐसे टिकी है जैसे मानो मैं उसका गुलाम हूँ। पागल, तुम तो मेरा गुलाम हो। ठंडी ठंडी कोल्ड ड्रिंक पी लो, खांसियाँ एकदम गायब हो जाएगी। कुछ भी कर ले चरकी, मैं आपकी बात तेरे बातों में आने वाला नहीं हूँ। कोल्ड ड्रिंक से तो नहीं, लेकिन घर पे ऐसा चीज बनाऊंगा जिसे पीकर खांसी एकदम गायब हो जाएगी। जिसके लिए चाहिए मुझे तेज पत्ता। घर में नहीं है तो बगल वाले घर से भी चुरा सकते हो। उसके बाद लौंग और इलायची को अच्छे से पीसना है। बाकी इसे गोल गोल करके ऊपर से धागा लपेटा, अब पिसी हुई लौंग और इलायची को इसके अंदर डाल देना है। हो गया तैयार। अब इसे जलाना है, संभाल के कहीं चेहरा न जल जाए। अब इसे पियो और धुआं निकालो। और हाँ, धुआं खा मत जाना। अरे वाह, अब तो खांसी आ भी नहीं रही, साथ में मजा भी बहुत आ रहा है। तभी हमें क्या पता चरकी चुपके चुपके हमें देख रही थी। तभी वो ना मम्मी को बुला लाई। देखो मम्मी बीड़ी पी रहे हैं। मम्मी इसे पीने से खांसी ठीक होती है, लेकिन मम्मी ने एक नहीं सुनी और